नमस्ते फ्रेंड्स, मैं कीर्ति मुटकुरे। वेलकम टू माय चैनल आई लव कुकिंग। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पुलाव। और मटर पुलाव के लिए हमने लिया है ये बासमती चावल है। एक गिलास हमने बासमती चावल लिया है। उसे हमने आधा घंटा पहले भिगो के रख दिया था। उसके लिए हमें लगेगा मटर, तेजपत्ता, लौंग, गरम फूल, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और कलमी, और हमें लगेगा नमक। फ्रेंड्स, हमने एक कुकर में थोड़ा सा तेल रख दिया हमारे मटर पुलाव के लिए। और तेल हमारा गर्म हो चुका है। हम उसमें डाल देंगे हमारे ये खड़े मसाले, इसे होने देंगे इस तरह से। उसके बाद में हमारे ये मटर डाल देंगे हम। और उसके बाद क्योंकि हमने 1 गिलास चावल लिया है तो हमें उसमें लगेगा 1.25 गिलास ये पानी। हमारे पानी को हम उबालने देंगे। इसमें डाल देंगे हम नमक, स्वाद अनुसार नमक। इसे अच्छे से होने दें, पानी में उबाल आ जाए। उसके बाद में हम इसमें चावल डालेंगे। फ्रेंड्स, हमारा ये पानी भी उबल चुका है। अब इसमें हमारे ये चावल डाल देंगे, पूरा चावल डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी इसमें भी हमारे बॉईल आने लग गया है। थोड़ा और बॉईल आने दें। उसके बाद में हम इसका कुकर का ढक्कन लगा देंगे और 2 सीटी होते तक उसे हमें रखना है। 2 सीटी जहां हो गई कि हमारे को गैस बंद कर देना है। इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है। अब हम हमारे कुकर का ढक्कन लगा देंगे और 2 सीटी होते तक रहने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी 2 सीटी हो चुकी है और अब इसकी गैस भी पूरी निकल चुकी है। ये हमारा मटर पुलाव तैयार हो गया है। हम इसे सर्विंग डिश में अब निकाल लेंगे। थोड़ा ठंडा होने देते हैं फिर निकाल लेते हैं। जी फ्रेंड्स, तैयार हो गया हमारा ये मटर पुलाव। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके जो भी सजेशन हो प्लीज मुझे लिख के भेजिए। थैंक यू।